आज मोइन भाई गाड़ी पर लेकर मार रहे हैं। ये देखें जी, लेकर डाल रहा है गन में, और अभी ये गाड़ी पर लेकर मारेंगे। ये जी बम्पर भी पड़ा हुआ है, ये गाड़ी ऑलरेडी है। ये जी बहुत ज़बरदस्त तरीके से ये लेकर मार रहे हैं। बहुत ज़बरदस्त ही लेकर इन्होंने मारा है। फौरन में हीट काफ़ी ज़्यादा है। सेकेंड लेयर मार रहे हैं जी। कुछ तो सेकेंड कॉर्ड भी कहते हैं, सेकेंड लेयर भी कहते हैं। ये तरीका है जी लेकर मारने का। जहाँ पर लेकर पड़ रहा है एक बार पता चल रहा है, वीडियो में भी सही से नज़र आ रहा है कि लेकर पड़ रहा है। लेकर से क्या शाइनिंग आ रही है। लेकर अभी ख़त्म हो गया, बहुत ज़बरदस्त लेकर मारा गाड़ी ऊपर बोला कहाँ
बहुत ही ज़बरदस्त पेंटर हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी इनको अभी आई हुई है, फ़ौरन में बहुत ज़्यादा हीट है। अभी इनके सिर्फ बम्पर रह गए, बम्पर पर ये मार दें अभी, हरारा बहुत ज़्यादा है। यह देखें जी, बहुत ही ज़बरदस्त उन्होंने मारा है, बिल्कुल शीशा बना दिया है।